उन लोगों के तुमको पास करना चाहिए जो लोग जानवरों को नेचुरली अट्रैक्ट करते हैं। तुमको ये बात समझनी है कि जो इंसान जानवरों को नेचुरली अट्रैक्ट करते हैं ना, चाहे वो कुत्ता हो, बिल्ली हो, गाय हो, कोई भी हो, और जानवर उनके पास ऑटोमेटिकली आ जाते हैं, ये लोगों की जो एनर्जी होती है वो बहुत ज्यादा प्योर होती है, बहुत ज्यादा पायस होती है। और जानवर जो होता है ना, ऐसी एनर्जीज को सेंस कर लेते हैं। तुमने काफी सारे लोगों को ऐसा देखा होगा कि वो कहीं पर जाते हैं, उनके पास जानवर अपने आप आ जाते हैं, बहुत प्यार करने लगते हैं। तो जब भी तुम अपने लिए कोई भी पार्टनर ढूंढो, कोई भी दोस्त ढूंढो, कोई भी इंसान ढूंढो जिसके साथ तुमको लॉन्ग टर्म रहना है, तो हमेशा उसके अंदर ना ये चीज जरूर चेक करना कि जानवरों के साथ उनका रिलेशनशिप कैसा है, कुत्तों के साथ उनका रिलेशनशिप कैसा है, बिल्लियों के साथ उनका रिलेशनशिप कैसा है। अगर वो जंगल में भी जाएंगे ना, तब भी उनके पास वाइल्ड एनिमल्स ऑटोमेटिकली पास आ जाएंगे। अब इस वीडियो को उसके साथ शेयर करो जो एक बहुत